अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते और सर श्री अकाल। मेरा नाम अशरफ है। मेरा इरज और मेरा अमर और हम सिबलिंग्स हैं। गाइस का कमेंट्स पे काफी मतलब तबाही मची हुई थी कि गिप्पी ग्रेवाल का पाकिस्तान टूर पे रिएक्ट करो। वैसे हमने भी देखना था यार क्या है, क्या रहा है पाकिस्तान के बारे में गिप्पी ग्रेवाल की और उनका एक्सपीरियंस कैसा लगा पाकिस्तान में टूर करने से। हाँ, और जो पूरी वीडियो रिकॉर्ड की गई है कि वो कहाँ कहाँ गए हैं, क्या क्या किया है उन्होंने, तो रिएक्ट करेंगे गिप्पी ग्रेवाल के पाकिस्तान टूर पे बगैर टाइम वेस्ट किए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक जरूर कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी कितना हाल चाल, ठीक ठाक हो? लो जी, टू मच एक्साइटेड। 5:15 हो गए, 15 मिनट पूरे लेट हो गए। कल आप चले पाकिस्तान, सो लाइफ पहली बारी ननकाणा साहब मत्था टेक। पंजा साहब जावे, साडा पुराना पिंड उत्थे आ, सो उत्थे जाके आवांगे। खरे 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 जट बल्ली है। लो जी, सफर शुरू हो गया ऑन द वे टू वाघा बॉर्डर। ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ਿਆਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ, ਸੋ ਚੱਲੇ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। वेलकम टू पाकिस्तान आने वाला एक्साइटेड वास्ते ये हूँ अपन जीरो लाइन के उत्ते ड्रॉप करूगी। तो लेट्स सी उत्थे किदा दा माहौल है, की की चीज़ा ने। सो पाकिस्तान वाले बस थोड़े टाइम से मिलते हैं। वो गेट है जी जड़ा वो जीरो लाइन है, उसको अगे पाकिस्तान हो या लड़ा दे कोलो लंघ दे अपा के नहीं भी शौक भैलियां दे मोढ़े आना खेड़ दे ਬਲੱਡ ਚ ਸਪੂਨ ਗਿਰੀ ਕਿੱਥੇ ਕਾਪੀ ਰਾਈਟ ਆ ਜੱਟਾਂ ਕੋ ਪੰਗੇ ਲੈਣ ਦੇ ਪੱਬਜੀ ਤੇ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੀ ਸਟੋਰੀ ਪੱਬਜੀ ਤੇ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੀ ਸਟੋਰੀ ਜਿਹੜਾ ਰਲ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਚ ਲਈਏ ਚੱਕ ਬੱਲੀਏ ਖਰੇ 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 ਜੱਟ ਬੱਲੀਏ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਬੈਠੀਏ ਬੈਠੀਏ ਬੈਠੀਏ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਰੋਹਿਤ ਬਾਈ ਜੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਐਂਡ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕਰ ਦਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਆ ਜਾਓ ਕਰਾ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਣੀ ਜੀ। ਬੋਲੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਸੱਦਣਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹੀ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਚ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਦੋ ਥੋੜੇ ਬਹੁਤੇ ਕੰਟਰੀ ਬਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਲਾਈਫ ਚ ਇੰਨੀ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਤੇ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਨਾ।
ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਏ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਏ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਬੇ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿੱਪੀ ਭਾਅ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰ 550ਵੇਂ ਆਗਮਨ ਦਿਵਸ 'ਤੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਇੱਕ ਸਿੱਕਾ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਸੀ 550ਵਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਗਿੱਪੀ ਗਰੇਵਾਲ ਜੀ ਦੇ ਭੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਗਿਫਟ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ 1521 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ ਜਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਉਸ ਸਮੇਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਕਿੱਲਤ ਸੀ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਭਾਈ ਬਾਲਾ ਜੀ ਨਾਲ ਸਨ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਜਲ ਚਾਹੀਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨੇ ਤੂੰ ਪਹਾੜੀ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਉੱਪਰ ਵਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਪਹਾੜ ਦੀ ਚੋਟੀ 'ਤੇ ਪੀਰ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ ਵਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਨਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕ ਜਲ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਵੱਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਜਦ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਉੱਪਰ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਜਲ ਦੇ ਦਿਓ ਵੱਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਨੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ 'ਚ ਆ ਕੇ ਹੰਕਾਰ 'ਚ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਤਨੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਵੀਰ ਨੇ ਇਤਨੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਵੱਲੀ ਨੇ ਉਹ ਆਪ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਗੈਰ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤੇ ਆ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਨੂੰ 3 ਵਾਰ ਉੱਪਰ ਭੇਜਿਆ ਪਰ ਵੱਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਦਾ 3 ਵਾਰ ਇਹ ਜਵਾਬ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੀਸਰੀ ਦਫ਼ਾ ਜਦ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਵਾਪਸ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਲ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹਨ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਉਸ ਸਮੇਂ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਲਾਠੀ ਮਾਰੀ ਅਤੇ ਜਲ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਦ ਉੱਪਰ ਵੱਲੀ ਕੰਧਾਰੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਖੂਹ ਹੈ ਉਹਦਾ ਲੈਵਲ ਡਾਊਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ ਸੁੱਕ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਉਸ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਚਟਾਨ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਰੇੜ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜਿੱਥੇ ਜਲ ਚੱਕ ਰਹੇ ਨੱਥਾ ਕਰੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚਟਾਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪੱਥਰ ਆ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਸ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਹੱਥ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਰੋਕਿਆ ਅਤੇ ਹੱਥ ਦਾ ਪੰਜਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਸ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਦਾ ਨਾਮ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਜੀ
ਬਣ ਸਕਦੇ? ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਨਾ ਡੈਡੀ ਨੇ ਜਿੰਦਰ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਣ ਸਕਦੇ ਜੀ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ। अच्छा लॉक है, लॉक है, लॉक है, पुराने लॉक है। ले भी अच्छा ये कितना खोल भाई, ये ताला है। अच्छा है ये खोल पुराना है। वाह जी वाह, ताला मांग लिए। हां देख लो, मांग लिए। किसी ने पीरियड फिल्म बनानी होवे तो पहले ये चीजें दी रिसर्च करनी पड़नी है भी उदों ताले इदां दे हुंदे ही। फिर मैं बना लिया 47 तो पहला दी चाले लाइए ने चाबिया। हाँ आ होंगे चाबिया, आ देखो आ लो। काफ़ी टाइम पहला तो प्लैन बनता हूँ सी जी भी असं आना वा तो हूँ पहुँच चुके हैं जी। तो अज जे असं पिंड च बैठे हाँ, साडे दोस्त नासिर साहब उन्हों का घर है जी ये। तो पिंड का ना इन्हों का मैं कई बार पूछ लिया, चार पाँच बार कोई चकना थलना वा कोई चक के रखना पता नहीं की है। छे चक पांच बार, हाँ छे नू चकना पांच बार, छे चक पांच बार, ठीक है। इन्होंने पिंड का नाम वा सानू आके बहुत वधिया लग्या और मैं सारे जिन्हें भी देख रहे हैं मैं उन्होंने कहूँगा बंदे चाहे उधर ने चाहे इधर ने सारे एक बराबर आ, सारे दिन रगों च लाल रंग का खून वहदा वा, ठीक है। इदू उत्ते कुछ नहीं है, आप बिना मतलब दिया गलों के ना पईए। जोड़े आम इंसान ने बाबा जी ने मैं आके मिले मैं सौ लगे, मैं इदा लगे मेरे आपके दादे परदादे मैं आप मिले। सो मैं उस पिंड च गया, इन्ना प्यार मिले जिथे जिथे मैं आया वा, जिथे जिथे मैं पहुंचा, जिथे जिथे गया मैं 1% भी यह गल लगी। मैं ऐ लगे जिमें कई बार कहता आप किसी भी कंट्री जाने भी साडा ताया साडे चाचे का मुंडा कनेडा रहा वा, वो कनेडा तो मुड़ के आपके पिंड वापस आता हो। मैं पिंड आया वा तो मैं ऐ लगता कि यार हाँ मेरा घर है, मेरे लोग ने मेरा मैनू प्यार करते हैं। थोड़ा सारे का बहुत बहुत थैंक यू है, दिलो धन्यवाद, बहुत चंगा लगे और जिन्ना प्यार सत्कार सबको रिस्पैक्ट दी अभी सारी जिंदगी याद रखा। और बड़ी बड़े कंट्रियाँ चाहिए, बड़ी जगह पर जाइए, पंजाबी लोगों को मिलेगा, अपने भैन भरावों को मिलेगा, इतनी गल हो रहा। सो मैं जाऊँगा क्योंकि मैं हूँ जो मैं पता मैं उधर भी जाऊँगा, उत्थे भी सारे मैं पूछे जितने भी मैं मीडिया ने मिलना मैं ये गल पुछनी है। उस तो पहले ही मैं आप ही क्योंकि देखो ये इंटरव्यू मैं आप ही रिकॉर्ड करके आप ही लेके चल रहा, मैं लाइफ के पहली बार आप इंटरव्यू की है किसी जिंदगी। पाकिस्तान में आता है और जो खुशी पाकिस्तानियों को होती है वही इंडियन को भी होती है जो आता है पाकिस्तान। इनकी बातों से लग रहा था और इनके फेस पे भी जो खुशी थी उससे हमारे दिल को बहुत सुकून मिला।
काफी अच्छा लगा। और देखा प्रोटेक्शन कितनी थी पुलिस वालों की, रेंजर्स थी, आर्मी थी। ये लोग बोलते हैं कि आप लोगों की आर्मी ऐसा क्यों करती है, भाई देखो इंडियन है, सुपरस्टार है, उनको प्रोटेक्शन किसने दिया, आर्मी प्रोटोकॉल सारी मिली है भाई। हाँ। अगर इंडिया से कोई पाकिस्तान में आ रहा है ना, पाकिस्तान का पूरा अपना पूरा देगा कि इंडियन को सेफ रखा जाए पाकिस्तान में, क्योंकि कोई और ही लोग होते हैं जो बीच में कचरा करते हैं ताकि दोनों देश लड़ते ही रहे। ये बात अच्छी लगी यूपी केवाल ने बोला कि कोई मतलब दोनों मुल्क एक जैसे, यहाँ के इंसान वहाँ के इंसान एक ही है, कोई हिंदू मुस्लिम ये क्यों करते हो आप लोग, खून भी एक ही है, मतलब लाल रंग है, कोई चेंजिंग नहीं है इंडिया और पाकिस्तान में। बहुत सारे मेरे दोस्त हैं वो बोलते हैं कि अच्छा पाकिस्तान में ये चीज है, पाकिस्तान में नूडल्स है। मैंने कहा भाई यार नूडल्स मैं रोज रात को खा रहा होता हूँ, नूडल्स वही मैगी है, वही वहाँ पे भी मैगी वही है, यहाँ पे भी मैगी वही है, बस वहाँ पे जो है थोड़ा अलग स्टाइल है मैगी पकाने का। तो रात को मैं वही बनाता हूँ, रेसिपी देख रहा था इंडियन मैगी। अच्छा पहले हम किस तरह नूडल खाते थे, बिल्कुल जो सिंपल रेसिपी लिखी होती है उस पैकेट पे वैसे ही खाते थे। तो जब से मतलब हमने देखी है की किस तरह पकती है और रेसिपी समझी है, तो उसके बाद बिल्कुल हम वही इंडियन मैगी बनाते हैं, सिंपल वाली बिल्कुल नहीं बनती हमारे घर में। तो मोहम्मद जावेद आफरीदी हैं जो पिशावर जलमी टीम है पीएसएल की, उनके ऑनर हैं, टीम के ऑनर हैं, और ये बहुत अच्छा लगा उन्होंने, शायद उन्होंने इनवाइट किया है। और यकीन करो जिस तरह उन्होंने उनका वेलकम किया यार वो बहुत आला था। कुछ लोग बोलते हैं यार पाकिस्तानी इंडियन से दूर रहते हैं, मतलब भाई पाकिस्तानी बहुत मेहमान नवाज है, कोई भी इंडियन आता है तो उनकी सही से खातिरदारी की जाती है। जैसे कि आपने देखा इन्होंने बहुत सारे वो पकवान बनाए थे इनके लिए और गिफ्ट भी दिए। और पख्तून जो है ना, अच्छा ये आफरीदी जावेद आफरीदी जो है पठान है, और पख्तून बहुत मेहमान नवाज होते हैं बहुत ज्यादा। तो बस यार काफी हमें खुशी हुई गिप्पी ग्रेवाल हमारे पाकिस्तान आए और उन्होंने एंजॉय किया काफी और लोगों को अच्छा मैसेज दिया जो कि लोग गलत बोलते हैं पाकिस्तान के लिए। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही था, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस।